पुनः केंद्रीय राज्य मंत्री श्री शांतनु ठाकुर जी से निवेदन की वह स्वागत उद्बोधन दें। भारत माता की नमस्कार। विश्व लोकप्रिय नेता आधुनिक भारत विकास पुरुष भारतवर्षे यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी पश्चिमबंगे पुण्यभूमि समग्र पश्चिमबंगवासी पक्ष के जाने हार्दिक अभिनंदन और सुस्वागतम। आज हुगली जिलार आरामबागे अनुष्ठित भारत विकास महोत्सव मंचे उपविष्ट भारतवर्षे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र दामोदर मोदी जी पश्चिमबंगे महामहिम राज्यपाल डॉक्टर सी वी आनंद बोस जी माननीय पश्चिमबंगे विरोधी दलनेता श्री शुभेंदु अधिकारी जी माननीय सांसद श्री सुकांत मजुमदार जी माननीय सांसद श्री सौमित्र खान जी सकल जनप्रतिनिधि केंद्रीय सरकार और राज्य सरकार विभिन्न आधिकारिकगण सम्मानित अतिथिवृंद मीडिया बंधुगण सकल भद्र महोदय और मातृमंडली पश्चिमबंग भारत एक समृद्ध सांस्कृतिक और साहित्यिक ऐतिह्ये परिपूर्ण विशिष्ट राज्य प्रख्यात कवि रवीन्द्रनाथ ठाकुर एवं स्वाधीनता संग्रामी श्यामाप्रसाद मुखोपाध्याय मत विशिष्ट व्यक्तिबर्ग यह पश्चिमबंगे गठने गुरुत्वपूर्ण भूमिका पालन करेछिलेन। एखानकार राजनैतिक और सांस्कृतिक प्रेक्षापटे आमादेर माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी प्रति आमार आंतरिक कृतज्ञता जानाई जे এই উপলক্ষে তার আগামী উপস্থিতির মাধ্যমে 7,200 কোটি টাকার বেশি প্রকল্প চালু করার জন্য আগামীকাল প্রধানমন্ত্রীজি নদিয়া জেলার কৃষ্ণনগরে থাকবেন, যেখানে তিনি উদ্বোধন করবেন, জাতিকে উৎসর্গ করবেন এবং 15,000 কোটি টাকা মূল্যের একাধিক উন্নয়ন প্রকল্পের ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন করবেন। কলকাতা পশ্চিমবঙ্গের রাজধানী, ভারতের একটি বিশিষ্ট শহর হিসেবে দাঁড়িয়ে রয়েছে। এটি তার নদী বন্দরের জন্য বিখ্যাত, যা শ্রেষ্ঠত্বের প্রতীক। সরকারিভাবে শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি বন্দর নামে পরিচিত কলকাতা বন্দর ভারতের প্রাচীনতম এবং নেতৃস্থানীয় বন্দরগুলির মধ্যে একটি। এর সমৃদ্ধ ইতিহাস ভারতীয় বাণিজ্য ও ব্যবসার পাশাপাশি উল্লেখযোগ্য রাজনৈতিক ও সামাজিক উন্নয়নের সাথে জড়িত। আজ পশ্চিমবঙ্গের প্রাণবন্ত চেতনার মধ্যে আমরা আমাদের সামুদ্রিক যাত্রার একটি উল্লেখযোগ্য মাইল ফলক উদযাপন করতে সমবেত হচ্ছি। কলকাতার শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি বন্দরে 3টি রূপান্তরমূলক প্রকল্পের উদ্বোধন হচ্ছে। এই প্রকল্পগুলি সমষ্টিগতভাবে আনুমানিক 1,000 কোটি টাকা, আমাদের অটল প্রতিশ্রুতির উজ্জ্বল উদাহরণ হিসেবে দাঁড়িয়ে আছে। এই প্রকল্পগুলির মধ্যে এর মধ্যে কোনো সন্দেহ নেই যে মাননীয় মোদিজির গ্যারান্টি গাড়ির মাধ্যমে আজ থেকে কিছু বছর আগে পিএম গতিশক্তি মাস্টার প্ল্যান পোর্ট রোড জলমার্গ রেলওয়ে সেক্টরের বিকাশ হচ্ছে। এই প্রশংসনীয় কৃতিত্বের পাশাপাশি আমি পশ্চিমবঙ্গের জলপথ সেক্টর উল্লেখযোগ্য অগ্রগতি তুলে ধরতে পেরে গর্বিত। জলমার্গ বিকাশ প্রকল্প এবং সাগরমালা কর্মসূচির মতো উদ্যোগগুলি শুধু ঐতিহ্যবাহী জলপথের রুটগুলিকে পুনরুজ্জীবিত করেনি, বরং ব্যবসা বাণিজ্য পর্যটন এবং নতুন পথগুলিকে আগাম খুলে দিয়েছে। আমাদের রাজ্যের সংস্কৃতি ঐতিহ্যের সমৃদ্ধ টেম্পোরারি উৎপাদন করে রুপি মূল্যের 62টি প্রকল্প সাগরমালা কর্মসূচি অধীনে পশ্চিমবঙ্গের 16,300 কোটি টাকা নেওয়া হয়েছে। এমনকি কার্গো ট্রাফিক গত 9 বছরে উল্লেখযোগ্য বৃদ্ধি পেয়েছে। 2023 সালের অর্থবর্ষে এটি 126 মিলিয়ন মেট্রিক টনে পৌঁছেছিল, যা 14 সালের অর্থবছরে শুধু 16 মিলিয়ন টন ছিল। আজ এই ঐতিহাসিক উৎসবে বিকশিত ভারত বিকাশ বিকশিত বাংলার বিশেষ লোকপ্রিয় জননায়ক জননেতা বিকশিত পুরুষ আদরণীয় নরেন্দ্র দামোদর মোদীজির নেতৃত্বে আমরা মোদীজি গ্যারান্টির সঙ্গে এক নতুন বাংলা গড়ে তোলার অঙ্গীকার করছি এবং সকলকে আমার ধন্যবাদ জানিয়ে আমার এই বক্তব্য এখানে শেষ করলাম। ধন্যবাদ। জয় হিন্দ। बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज़ादी के अमृतकाल की इस पावन बेला में परम आदरणीय माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा देश के विकास और प्रगति में उत्कृष्टता के जो नवीन पैमाने निर्मित किए जा रहे हैं, उसी कड़ी में एक और मील का पत्थर है यह समारोह।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी से सादर एवं सविनय निवेदन कि वह रिमोट बटन दबाकर आज की इन 9 परियोजनाओं का शिलान्यास, लोकार्पण और शुभारंभ करें। एवं दिशा निर्देशन में सभी विभाग देश के सतत विकास में अपना बहुमूल्य योगदान दे रहे हैं। आर्थिक विकास और नवीनीकरण के मिलन की अवधारणा को मूर्त रूप देने के लिए आज उद्घाटित हुई परियोजनाओं के मुख्य बिंदु एक छोटे चलचित्र के माध्यम से आप सभी के अवलोकन हेतु। पश्चिम बंगाल के समग्र विकास के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने सतत प्रयास किए हैं। बीते 10 वर्षों में पश्चिम बंगाल में मोदी सरकार द्वारा रेल, रोड, वाटरवेज, शिपिंग, पेट्रोलियम विभागों समेत वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण में किया गया है अभूतपूर्व निवेश और कार्य। पश्चिम बंगाल के लोगों के बेहतर भविष्य के लिए और आधुनिक पश्चिम बंगाल के निर्माण के लिए मोदी सरकार कृत संकल्प है और ये है मोदी जी की गारंटी। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आज पश्चिम बंगाल को देने जा रहे हैं 7,000 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं की सौगात। और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है, रेलवे, हाईवे, आईवे, वाटरवे आधुनिक हो रहे हैं, तो इससे ईज ऑफ ट्रैवल भी उतना ही बढ़ रहा है। इसका बड़ा लाभ बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी आज पेट्रोलियम सेक्टर की 2 परियोजनाओं का उद्घाटन कर रहे हैं। इनमें शामिल है खड़गपुर में बॉटलिंग प्लांट। इससे खड़गपुर के आसपास के क्षेत्रों में एलपीजी की सुगम आपूर्ति हो सकेगी। हल्दिया बरौनी क्रूड ऑयल पाइपलाइन, इससे बरौनी, बोंगाईगांव और गुवाहाटी रिफाइनरी तक कच्चे तेल की सुरक्षित और किफायती तरीके से आपूर्ति होगी सुनिश्चित। साथ ही पश्चिम बंगाल में नमामि गंगे मिशन के अंतर्गत हावड़ा, बाली तथा कमरहाटी और बारानगर में इंटरसेप्शन और डायवर्जन आईएनडी एवं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन होने से हुगली नदी और गंगा नदी का प्रदूषण कम होगा। साथ ही आज हल्दिया डॉक कॉम्प्लेक्स की ऑयल जेटीज पर फायर फाइटिंग सिस्टम और तीसरी रेल माउंटेड की क्रेन RMQC का उद्घाटन होने से आग लगने जैसी दुर्घटनाओं का खतरा टाला जा सकेगा। वहीं रेल माउंटेड की क्रेन से कार्गो और कंटेनर हैंडलिंग क्षमता में वृद्धि होगी। इसके अलावा कोलकाता डॉक सिस्टम की अलग अलग बर्थों में सुविधाओं को उन्नत करने और कार्गो हैंडलिंग को आधुनिक बनाने के लिए विभिन्न परियोजनाओं का किया जा रहा है शिलान्यास। इसके साथ ही पश्चिम बंगाल में रेल कनेक्टिविटी को मजबूत करने वाली भारतीय रेल की 3 परियोजनाओं का आज राष्ट्र को समर्पण किया जा रहा है। इनमें शामिल है सोंडालिया चंपापुकुर रेल खंड का दोहरीकरण, डानकुनी भट्टानगर बाल्टीकुरी रेल खंड का दोहरीकरण और झारग्राम सलगाझारी रेल खंड पर नवनिर्मित तीसरी रेल लाइन। इन परियोजनाओं से पश्चिम बंगाल में कनेक्टिविटी होगी सुदृढ़ एवं राज्य के लोगों को मिलेगी LPG, स्वच्छ जल एवं उन्नत सीवरेज निस्तारण की सुविधा और इसके साथ ही सिद्ध होगा विकसित पश्चिम बंगाल, विकसित भारत का संकल्प। विकास की इन सुंदर झलकियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, जो देश ही नहीं वरन विश्व पटल पर भी अपने दूरदर्शी नेतृत्व के लिए जाने जाते हैं एवं जिनको सुनना अपने आप में एक सौभाग्य का विषय होता है, उनसे सादर एवं सविनय निवेदन करता हूं इस पावन बेला में हम सभी को संबोधित करें।
तारकेश्वर महादेव की जय। तारक बम बोल बम। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे सहयोगी शांतनु ठाकुर जी, पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता विपक्ष शुभेंदु अधिकारी जी, सांसद अपरूपा पोद्दार जी, सुकांता मजूमदार जी, सौमित्र खान जी, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, 21वीं सदी का भारत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। हम सभी ने मिलकर 2047 तक विकसित भारत बनाने का लक्ष्य तय किया है। देश का गरीब, किसान, महिला और युवा, ये देश की प्राथमिकता है। हमने निरंतर गरीब कल्याण से जुड़े कदम उठाए हैं, जिसका परिणाम आज दुनिया देख रही है। बीते 10 वर्षों में देश के 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। ये दिखाता है कि हमारी सरकार की दिशा सही है, नीतियां सही है, निर्णय सही है और उसका मूल कारण नियत सही है। साथियों, आज यहां पश्चिम बंगाल के विकास के लिए 7,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट उसका उद्घाटन और शिलान्यास हुआ है। इनमें रेल, पोर्ट, पेट्रोलियम और जल शक्ति से जुड़ी परियोजनाएं शामिल है। हमारा प्रयास है कि पश्चिम बंगाल में रेलवे का आधुनिकीकरण उसी रफ्तार से हो जैसे देश के दूसरे हिस्सों में हो रहा है। आज जिन परियोजनाओं का लोकार्पण हुआ है उनमें जाड़ग्राम सलगाजरी तीसरी लाइन से रेल परिवहन और बेहतर होगा। इससे क्षेत्र के उद्योगों और पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। सौंडलिया, चंपापुकुर और डानकुनी भट्टनगर बाल्टीकुटी रेल रूट, इस पर दोहरीकरण भी किया गया है। इससे उस रूट पर ट्रेनों की आवाजाही बेहतर होगी। भविष्य की जरूरतों को ध्यान में रखकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट और इससे जुड़ी 3 और योजनाओं का विस्तार किया जा रहा है। इस पर भी केंद्र सरकार 1,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने जा रही है। साथियों, भारत ने दुनिया को दिखाया कि पर्यावरण के साथ तालमेल बिठाकर विकास कैसे किया जा सकता है। हल्दिया से बरौनी तक 500 किलोमीटर से ज्यादा लंबी क्रूड ऑयल की पाइपलाइन इसका उदाहरण है। इसके जरिए
क्रूड ऑयल को चार राज्यों बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से होते हुए तीन अलग अलग रिफाइनरी तक पहुंचाया जाएगा। इससे खर्च भी कम होगा और पर्यावरण सुरक्षा से जुड़ी चिंताएं भी कम होगी। आज जो पश्चिम मेदिनीपुर में एलपीजी बॉटलिंग प्लांट शुरू हुआ है, उसका लाभ 7 जिलों को होगा। इससे यहाँ एलपीजी की मांग को पूरा करने में मदद मिलेगी और साथ साथ नौजवानों के लिए रोजगार के अनेक नए अवसर भी बनेंगे। आज हुगली नदी के प्रदूषण को कम करने के उद्देश्य से सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को भी शुरू किया जा रहा है। इसका भी फायदा हावड़ा, कमरहाटी और बारानगर के क्षेत्र में रहने वाले लाखों लोगों को होगा। साथियों, किसी भी राज्य में इंफ्रास्ट्रक्चर का एक प्रोजेक्ट शुरू होता है तो वहां के लोगों के लिए आगे बढ़ने के कई रास्ते तैयार हो जाते हैं। भारत सरकार ने इस साल पश्चिम बंगाल में रेलवे के विकास के लिए 13,000 करोड़ रुपये से ज्यादा का बजट दिया है, 13,000 करोड़। ये राशि 2014 से पहले की तुलना में 3 गुना से भी अधिक है। हमारा प्रयास है कि यहां रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन, यात्री सुविधाओं का विस्तार और रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास तेज गति से हो। पिछले 10 वर्षों में पश्चिम बंगाल में वर्षों से रुके पड़े कई रेलवे प्रोजेक्ट पूरे हुए हैं। 10 साल में बंगाल के 3000 किलोमीटर से ज्यादा रेलवे ट्रैक का इलेक्ट्रिफिकेशन किया गया है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पश्चिम बंगाल के करीब करीब 100 रेलवे स्टेशन, आप कल्पना कीजिए, एक साथ 100 रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास किया जा रहा है। तारकेश्वर रेलवे स्टेशन को भी अमृत स्टेशन के रूप में विकसित किया गया है। पिछले 10 वर्षों में पश्चिम बंगाल में 150 से ज्यादा नई ट्रेन सेवाएं शुरू की गई है। 5 नई वंदे भारत एक्सप्रेस बंगाल के लोगों को रेल यात्रा का बिल्कुल नया अनुभव करा रही है। साथियों, मुझे विश्वास है कि पश्चिम बंगाल के लोगों के सहयोग से हम विकसित भारत का संकल्प भी पूरा करेंगे। एक बार फिर बंगाल के लोगों को आज की परियोजनाओं के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। ये सरकारी कार्यक्रम अब यहां समाप्त होगा और मैं 10 मिनट के भीतर भीतर खुले मैदान में जा रहा हूं। खुले मैदान का मजा भी कुछ और होता है। बहुत सारी बातें आज मुझे कहनी है, लेकिन उस मंच पे कहूंगा।
लेकिन विकास के इन सारी योजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और बाहर बहुत लोग इंतजार कर रहे हैं, मैं आपसे विदाई लेता हूं। नमस्कार। कोटि कोटि धन्यवाद सर, आपके बहुमूल्य विचार हमारे लिए उत्प्रेरण और पथ प्रदर्शक का काम करते रहेंगे। हमारा विश्वास है आपके मार्गदर्शन में हम विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि की ओर अग्रसर हैं। और कार्यक्रम के अंत में आदरणीय मुख्य अतिथि महोदय को सादर धन्यवाद अपने बहुमूल्य। ये सीधा पाल सीवी आनंद बोस जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे सहयोगी शांतनु ठाकुर जी, पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता विपक्ष शुभेंदु अधिकारी जी, सांसद अपरूपा पोद्दार जी, सुकांता मजूमदार जी, सौमित्र खान जी, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, 21वीं सदी का भारत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। हम सभी ने मिलकर 2047 तक विकसित भारत बनाने का लक्ष्य तय किया है। देश का गरीब, किसान, महिला और युवा, ये देश की प्राथमिकता है। हमने निरंतर गरीब कल्याण से जुड़े कदम उठाए हैं, जिसका परिणाम आज दुनिया देख रही है। बीते 10 वर्षों में देश के 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। ये दिखाता है कि हमारी सरकार की दिशा सही है, नीतियां सही है, निर्णय सही है और उसका मूल कारण नियत सही है। साथियों, आज यहां पश्चिम बंगाल के विकास के लिए 7,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट उसका उद्घाटन और शिलान्यास हुआ है। इनमें रेल, पोर्ट, पेट्रोलियम और जल शक्ति से जुड़ी परियोजनाएं शामिल है। हमारा प्रयास है कि पश्चिम बंगाल में रेलवे का आधुनिकीकरण उसी रफ्तार से हो जैसे देश के दूसरे हिस्सों में हो रहा है। आज जिन परियोजनाओं का लोकार्पण हुआ है उनमें जाड़ग्राम सलगाजरी तीसरी लाइन से रेल परिवहन और बेहतर होगा। इससे क्षेत्र के उद्योगों और पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। सौंडलिया, चंपापुकुर और डानकुनी भट्टनगर बाल्टीकुटी रेल रूट, इस पर दोहरीकरण भी किया गया है। इससे उस रूट पर ट्रेनों की आवाजाही बेहतर होगी। भविष्य की जरूरतों को ध्यान में रखकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट और इससे जुड़ी 3 और योजनाओं का विस्तार किया जा रहा है। इस पर भी केंद्र सरकार 1,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने जा रही है। साथियों, भारत ने दुनिया को दिखाया
कि पर्यावरण के साथ तालमेल बिठाकर विकास कैसे किया जा सकता है। हल्दिया से बरौनी तक 500 किलोमीटर से ज्यादा लंबी क्रूड ऑयल की पाइपलाइन इसका उदाहरण है। इसके जरिए क्रूड ऑयल को 4 राज्यों बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से होते हुए 3 अलग अलग रिफाइनरी तक पहुंचाया जाएगा। इससे खर्च भी कम होगा और पर्यावरण सुरक्षा से जुड़ी चिंताएं भी कम होगी। आज जो पश्चिम मेदिनीपुर में एलपीजी बॉटलिंग प्लांट शुरू हुआ है, उसका लाभ 7 जिलों को होगा। इससे यहां एलपीजी की मांग को पूरा करने में मदद मिलेगी और साथ साथ नौजवानों के लिए रोजगार के अनेक नए अवसर भी बनेंगे। आज हुगली नदी के प्रदूषण को कम करने के उद्देश्य से सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को भी शुरू किया जा रहा है। इसका भी फायदा हावड़ा, कमरहाटी और बारानगर के क्षेत्र में रहने वाले लाखों लोगों को होगा। साथियों, किसी भी राज्य में इंफ्रास्ट्रक्चर का एक प्रोजेक्ट शुरू होता है तो वहां के लोगों के लिए आगे बढ़ने के कई रास्ते तैयार हो जाते हैं। भारत सरकार ने इस साल पश्चिम बंगाल में रेलवे के विकास के लिए 13,000 करोड़ रुपये से ज्यादा का बजट दिया है, 13,000 करोड़। ये राशि 2014 से पहले की तुलना में 3 गुना से भी अधिक है। हमारा प्रयास है कि हाँ, रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन से उपस्थित हुए छेन ताके करताली दिए एक बार स्वागत जानाबो एवं तार संगे आमादेर माननीय राज्य सभापति डॉक्टर सुकांत मजुमदार महाशय विधानसभा रे विरोधी दल नेता सम्माननीय शुभेंदु अधिकारी महाशय समेत राज्य नेतृत्व के जानाबो विश्वर सर्वबृहत लोकप्रिय नेता नरेंद्र भाई मोदी के उत्तरीय एवं तार संगे जे मायर मूर्ति एवं मोमेंटो आछे छवि आछे दिए माननीय प्रधानमंत्री महाशय के स्वागत करार जन्ने मोदी जे जिंदाबाद, मोदी जे जिंदाबाद, बंदे बंदे बंदे, मातरम भाई मातरम, मातरम भाई मातरम, मोदी जे जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद, मोदी जी को स्वागतम, मोदी जी को स्वागतम, मोदी जी को स्वागतम, स्वागतम भाई स्वागतम, मोदी जी को स्वागतम, मोदी जी को जय श्री राम, मोदी जी को जय श्री राम, जय श्री राम भाई जय श्री राम। एखन शुद्ध कमल फुलेर माला दिए प्रदेशेर नेतृत्व विश्वेर लोकप्रिय नेता के स्वागत जानाच्छेन। सकल के आमी अनुरोध करब करताली दिए स्लोगान देन भारत माता के, भारत माता के, मोदी जी स्वागतम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। এরপরে বিধানসভার বিরোধী দলনেতা নন্দীগ্রামের
जनप्रिय विधायक आमादेर सकलेर प्रिय सम्मानीय शुभेंदु अधिकारी महाशय के आमी अनुरोध जानाबो माननीय प्रधानमंत्री महाशय के स्वागत करार जन्ने तार संक्षिप्त भाषणेर माध्यमे। भारत माता के, अरे जोरे बोलते हबे तो, नवान्न कांपछे तो, भारत माता के, जय श्री राम, भोले बाबा, भोले बाबा, बम बम, त्रिशूलधारी। इससे सर्वबृहत गणतांत्रिक राष्ट्र भारतवर्षेर यशस्वी प्रधानमंत्री 140 कोटी भारतवासीर हृदयेर मणिकटार प्राणसम नेता विश्वेर सबचेये लोकप्रिय नेता सम्मानीय प्रणम्य पूज्यपाद श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदीजी। आमी पश्चिम बंग विधानसभार बिरोधी दल नेता हिसाबे भारतीय जनता पार्टी जारा 2,28,00,000 भोटार 21 साले पद्मफूल कमले भोट दिएछेन तथा समग्र पश्चिम बंगबासीर पक्ष थेके आपनाके आंतरिक स्वागत अभिनंदन एवं श्रद्धा ज्ञापन करी। मंचे उपविष्ट आछेन आमादेर राज्येर भारतीय जनता पार्टीर जनप्रिय सभापति एवं अत्यंत लोकप्रिय सांसद साथी डॉक्टर सुकांत मजुमदार महोदय, केंद्रेर राष्ट्रमंत्री मतुआ महासंघेर संघाधिपति भाई शांतनु ठाकुर एवं सम्मानित मंच आमादेर अबजार्भार मंगल पांडे जी सह प्रत्येक के आमी आंतरिक सम्मान एवं कृतज्ञता जानाई। आमरा जार कथा शोनार जन्नो एसेछी ताके बसिए रेखे आमरा दीर्घ बक्तव्य राखबो ना। गत 3 बछर प्राय आमी एवं डॉक्टर सुकांत मजुमदार सांसद विधायक आपनादेर के सबाई के निये आमरा तिले तिले चोखे चोख रेखे पश्चिम बांगलाय संग्राम करेछी। आज के आमादेर नेता आमादेर मार्गदर्शक तार उपस्थितिते आमी स्मरण करब 2021 साले निर्वाचनेर परे पोस्टपोल भायलेंसे भारतीय जनता पार्टीर मगराहाट पश्चिमेर प्रार्थी मानस साहसह 57 जन कार्यकर्ता के जरा शहीद हुएछिलेन भारतीय जनता पार्टी करते गिए। पंचायत निर्वाचनेर भयाबहता आमरा देखेछि, ताई आमरा आमादेर प्रधानमंत्री महोदयेर मुख थेके सविस्तारे शुनबो। पश्चिम बांगलाय आमादेर प्रधानमंत्री जी राजधर्म पालन करेछेन 2004 थेके 14 कांग्रेस यूपीए 1 एवं 2 मनरेगाते मात्र 14,000 कोटी टाका दिएछिलेन आमादेर प्रधानमंत्री। गत 9 बछरे 54,000 कोटी टाका दिएछे आर ए चोर तृणमूल सब टाका लुटपाट करेछे। आमादेर प्रधानमंत्री इज्जत घर 72,00,000 दिएछेन एक चोर तृणमूल 72,00,000 शौचालय लुट करेछे, जेखाने कांग्रेसेर सरकार 4,600 कोटी टाका आवासे दिएछे 10 बछरे, सेखाने 9 बछरे आमादेर प्रधानमंत्री एनडीए बीजेपी सरकार पश्चिमबंगे 30,000 कोटी टाका दिएछे 40,00,000 बाड़ीर जन्य, कोनो गरीब बाड़ी पायनि चूरी करे निये गेछे। शिक्षा दफ्तर जेले, खाद्य दफ्तर जेले,
প্রধানমন্ত্রী অন্ন সুরক্ষা যোজনা, চাল আর গম, এই বাকিবুর রহমান জ্যোতিপ্রিয় মল্লিকরা শাহজাহান শেখরা পাচার করেছে, বিচার চাই, বিচার চাই, বিচার চাই। আসুন আমরা শপথ নিই যে অত্যাচার রামপুরহাটের বকডুই থেকে সন্দেশখালী পর্যন্ত হয়েছে, আমরা সবাই শপথ নিই লোকসভা নির্বাচনে আমাদের নেতা অমিত শাহজি তিনি বলে গেছেন 35টা আসন দিতে হবে নরেন্দ্র মোদীজিকে তৃতীয়বারের জন্য প্রধানমন্ত্রী করার জন্য, পশ্চিমবাংলার যেন যোগদান ভূমিকা থাকে। এই শপথ নিয়ে আজকে বাড়ি ফিরব আর পশ্চিমবাংলা থেকে মমতা ব্যানার্জির পারিবারিক পার্টিকে, তুষ্টিকরণের পার্টিকে, করাপশনের পার্টিকে, ভ্রষ্টাচারীকে উখাড় ফেঁকনে কা কাম বাঙ্গাল কি জনতা করেগি, এটাই আমাদের শপথ। আমি পরিশেষে বলবো, এইবার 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 ফের একবার ফের একবার ফের একবার মোদি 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 ভারত মাতা কি জয়, শ্রীরাম জয়, জয় বাবা তারকেশ্বর। অনেক অনেক ধন্যবাদ মাননীয় বিরোধী দল নেতা বিধানসভার শুভেন্দু অধিকারী মহাশয়কে, তিনি আপ কি বার 400 বারের স্লোগান দিলেন। এরপরে জয় জগন্নাথ, জয় জগন্নাথ, জগন্নাথ প্রভুর যে ছবি আঁকা। এরপরে বালুরঘাটের জনপ্রিয় সাংসদ তথা পশ্চিম বাংলার ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি আমাদের সকলেরই প্রিয় ডক্টর সুকান্ত মজুমদার মহাশয়কে বক্তব্য রাখার জন্য স্বাগত করার জন্য অনুরোধ জানাচ্ছি। ভারত মাতা কি ব্যাপার, পিছনের দিকে হাত উঠছে না কেন, আওয়াজ যাচ্ছে, মোদিজিকে স্বাগত জানাতে হবে, বলুন ভারত মাতা কি, মহান দেশের মহান নেতা নরেন্দ্র মোদি, মহান দেশের মহান নেতা নরেন্দ্র মোদি, নরেন্দ্র মোদি, জেপি নাড্ডা, জেপি নাড্ডা, ভারত মাতা কি, জয় শ্রীরাম, জয় জয় শ্রীরাম। মঞ্চে আজকে আমরা চরম সৌভাগ্যশালী, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আমাদের নয় গোটা বিশ্বের সবচেয়ে জনপ্রিয় নেতা, তিনি আজকে আপনাদের আরামবাগের এই মাঠে এসেছেন আপনাদের সাথে দেখা করার জন্য, আপনাদের সাথে জয় শ্রীরাম বলার জন্য আপনাদের পাশে এসেছেন। এবং এসেছেন কবে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী ভগবান রামলালার প্রাণ প্রতিষ্ঠা করে আজকে আমাদের মাঝে এসেছেন। আমরা কয়েক মাস আগে সাগরে আমাদের গঙ্গাসাগর মেলা হয়ে গেল, আমরা শাস্ত্রে পড়েছি ভগীরথ তপস্যা করে মা গঙ্গাকেই মর্তে এনেছিলেন, আজকে আমরা নতুন ভারতের ভগীরথকে দেখতে পাচ্ছি যিনি অযোধ্যায় রাম মন্দির পুনর্নির্মাণ করেছেন আমাদের সামনে। এই ভগীরথ মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আজকে আমাদের মাঝে আছেন, আমরা ধন্য হয়েছি উপস্থিত আছেন আমাদের এই বিধানসভার লড়াকু বিরোধী দলনেতা মাননীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয়, যিনি মুখ্যমন্ত্রীকে তার কেন্দ্রে নন্দীগ্রামে পরাজিত করে উচিত শিক্ষা দিয়েছেন। শুভেন্দু দাকে জোরে হাত তালি দিয়ে আপনারা সবাই স্বাগত জানাবেন। উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের ইনচার্জ মঙ্গল পাণ্ডেজি, আমাদের ইনচার্জ অমিত মালবজি, আশা লাকড়াজি, সমস্ত সাংসদ এমএলএরা। পরিশেষে শুধু এই সবার নাম নেয়ার সময় নেই, সময় খুব সীমিত, উপস্থিত এই জেলার জেলা সভাপতি তথা বিধায়ক
বিমান ঘোষ সহ অন্যান্য জেলার জেলা সভাপতি সবাইকে একবার জোরে হাততালি দিয়ে স্বাগত জানাবেন। বন্ধুগণ, আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আমাদের মাঝে উপস্থিত হয়েছেন। আমরা একটা বিশেষ সময়ের মধ্যে দিয়ে যাচ্ছি। গতকাল আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর খুব আদরের ভাই শেখ শাহজাহানকে পুলিশ গ্রেপ্তার করতে বাধ্য হয়েছে। আমরা দেখলাম কেন বাধ্য হয়েছে। বন্ধুগণ, বিজেপির আন্দোলন, সন্দেশখালীর মহিলাদের আন্দোলন, মা বোনেদের আন্দোলন, এই সময় মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেটা বলেন আমি সেই কথা রিপিট করছি, এই সময় হ্যায় সেই সময় হ্যায় মহিলারা মুখ খুলুন, তৃণমূলের অত্যাচারীর বিরুদ্ধে ঝাঁটা ধরুন, অস্ত্র ধরুন, লড়াই করুন, তৃণমূলকে উৎখাত করে ফেলে দিন। বন্ধুগণ, আজকে আমরা যখন দেখতে পাচ্ছি শেখ শাহজাহান গ্রেপ্তার হচ্ছে, লজ্জা লাগে, বুক ফুলিয়ে শেখ শাহজাহান হাঁটতে হাঁটতে যাচ্ছে, দেখে মনে হচ্ছে পুলিশ শেখ শাহজাহানকে গ্রেপ্তার করেনি, শেখ শাহজাহান পুলিশকে বেঁধে নিয়ে যাচ্ছে দড়ি দিয়ে, অদৃশ্য দড়ি দিয়ে। লজ্জা লাগে প্রশাসনকে দেখলে, আর লজ্জা লাগে এরকম মুখ্যমন্ত্রীকে দেখলে, যিনি মহিলাদের উপর অত্যাচার হওয়ার পর বলেন যে এই মহিলাদের উপর অত্যাচার শেখ শাহজাহান করেনি, তাই শেখ শাহজাহানকে টার্গেট করা হচ্ছে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি ভারতবর্ষের ইতিহাস জানেন না। একজন মহিলার হরণ হয়েছিল বলে আমরা রামায়ণ করেছিলাম, একজন মহিলাকে চুল ধরে টেনে এনে বস্ত্র হরণ করা হয়েছিল বলে এই ভারতবর্ষের বুকে মহাভারত হয়েছিল। আপনি তো কয়েকজন মহিলাকে আপনার ভাইয়েরা অত্যাচারিত করেছে, আপনার পতন অনিবার্য, কেউ আটকাতে পারবে না আপনার পতন, আপনার সরকার। তাই বন্ধুগণ, গতবার 1000-এর সামান্য বেশি ভোটে আমরা এই সিট হারিয়েছিলাম, মনে আছে তো? মনে আছে। এবং চুরি করে তৃণমূল কংগ্রেস জিতেছিল, সত্যিকারে মানুষের ভোটে জেতেনি, কি ঠিক? তো ঠিক বলছি তো? এবার এই সিট কি নরেন্দ্র মোদীর হাতে আমরা উপহার দেব না দেব? সবাই প্রতিজ্ঞা নিচ্ছেন তো? তাহলে দু হাত মুট করুন আমার সাথে, আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর সামনে প্রতিজ্ঞা নিন, বলুন ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, জয় শ্রীরাম, জয় জয় শ্রীরাম। আমি আর আমার বক্তব্যকে দীর্ঘায়িত করব না। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বিশ্বের সব থেকে বড় নেতা, এবার আপনাদের সামনে আসবেন তার বক্তব্য দিতে। সবাইকে নমস্কার, সবাই খুব ভালো থাকবেন। तारकेश्वर महादेव की, तारकेश्वर महादेव की। आराम बागवासी के अमार आंतरिक शुभेच्छा, बोरोरा प्रणाम एवं छोटोरा আমার ভালোবাসা নেবেন। সবসে পহলে তো মেয়ে মাতৃশক্তি কো সামর্থ্য দেনে বালি ইস ভূমি কো প্রণাম করতা হুঁ, जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय जी ने जन्म लिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ्य दिया था। मैं
खानाकुल की इस धरती को प्रणाम करता हूं। राजा राम मोहन राय की प्रेरणा से भारत की नारी शक्ति के कल्याण के लिए जी जान से जुटा हुआ। भाइयों बहनों, आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशीर्वाद देने आए हैं, हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं। यहां कुछ नौजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे, वहां वो एक बेटी कितनी देर से भगवान जगन्नाथ जी का चित्र लेकर आई थी। आप सबका, क्योंकि ये धरती तो रग रग में कला आर्ट ये यहां की विशेषता है, मैं आप सबका बहुत आभारी हूं। लेकिन मैं अनुभव कर रहा हूं कि भावी पीढ़ी और वर्तमान युवा पीढ़ी आपका ये प्यार, इन सबके प्यार का एक प्रतीक है, और इसलिए मैं हृदय से आप सबका धन्यवाद करता हूं। साथियों, अब से कुछ देर पहले मुझे यहां 7,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट का उद्घाटन और शिलान्यास करने का सौभाग्य मिला। इनमें रेल, पोर्ट, पेट्रोलियम और जल शक्ति से जुड़ी परियोजनाएं शामिल हैं। मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, पश्चिम बंगाल आजादी के आंदोलन की प्रेरणा स्थली रही है, गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेतृत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई ऊंचाई प्राप्त करे। आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका ये सपना पूरा कर रहा है। बीते 10 साल में भारत 11वें नंबर की इकोनॉमी से ऊपर उठकर 5वें नंबर की आर्थिक ताकत बना है। G20 में कैसे भारत की जय जयकार हुई, ये हम सबने देखा है। आज भारत स्पेस सेक्टर में अग्रणी बन रहा है, जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है। आज स्पोर्ट्स के क्षेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है। अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समृद्धि और हमारा समृद्ध सांस्कृतिक धरोहर फिर से पूरे गौरव से नई ऊंचाई प्राप्त कर रहा है, और यह हम सभी का सौभाग्य है कि 5 सदियों के इंतजार के बाद, 500 साल के बाद प्रभु श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजे हैं। पश्चिम बंगाल में जिस तरह रामलला का स्वागत हुआ,
श्री राम के प्रति बंगाल के लोगों की जो आस्था है उससे पूरा देश प्रभावित है, प्रेरित है। साथियों, देश की इन उपलब्धियों के बीच बंगाल की स्थिति भी आज पूरा देश देख रहा है। मां माटी मानुष, ये इसके ढोल पिटने वाली टीएमसी ने संदेश खाली की बहनों के साथ जो किया है वो देखकर पूरा देश दुखी है, आक्रोशित है। और मैं कह सकता हूं कि राजा राम मोहन राय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारनामों के लेकर के अत्यंत दुखी हुई होगी, क्योंकि इन्होंने संदेश खाली में जो किया राजा राम मोहन राय उनकी आत्मा आज रोती होगी। टीएमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेटियों के साथ दुस्साहस की सारी हदें पार कर दी। जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की, ममता दीदी से मदद मांगी, उन्हें बदले में क्या मिला? मुख्यमंत्री दीदी ने, बंगाल सरकार ने टीएमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी। बीजेपी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिन लड़ाई लड़ी, माताओं बहनों के सम्मान के लिए लड़ाई ली, लाठियां खाई, मुसीबतें झेली। बीजेपी के दबाव में आखिरकार कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने झुक करके उस आरोपी को गिरफ्तार करना पड़ा। टीएमसी के राज में टीएमसी का ये अपराधी नेता करीब करीब 2 महीने तक फरार रहा। कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा? क्या ऐसी टीएमसी को माफ करेंगे? ऐसी टीएमसी को माफ करेंगे? क्या माताओं बहनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे कि नहीं लेंगे? लेंगे कि नहीं लेंगे? हर चोट का जवाब वोट से देना है। आज बंगाल की जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है, क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पीड़ित महिलाओं से भी ज्यादा अहम हो गया है? अरे शर्म आनी चाहिए। बंगाल के मेरे भाइयों बहनों, मुझे सबसे ज्यादा हैरानी इंडी गठबंधन के बाकी नेताओं को देखकर होती है। इंडी गठबंधन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आंख कान मुंह, गांधी जी को जो 3 बंदर दे रहे हैं उन 3 बंदरों की तरह आंख कान नाक मुंह सब ये बंद करके बैठे हैं।
पटना, बेंगलुरु, मुंबई, न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठकें करते हैं, लेकिन क्या लेफ्ट और कांग्रेस ने यहां की सरकार से, यहां के मुख्यमंत्री से जवाब मांगने की हिम्मत की क्या? इन लोगों से संदेश खाली की इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया। और आपने देखा है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने क्या कहा, आप सुनकर के चौंक जाएंगे। मेरी माताओं बहनों, जो बंगाली में मेरा ट्रांसलेशन कर सकते हैं वो इन माताओं बहनों को जरूर बताएं। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने क्या कहा? कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं, अरे छोड़ो, बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है, क्या ये बंगाल का अपमान है कि नहीं है? बंगाल की महान परंपरा का अपमान है कि नहीं है? बंगाल की महान संस्कृति का अपमान है कि नहीं है? बंगाल के वीर पुरुषों का अपमान है कि नहीं है? बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का अपमान है कि नहीं है? यही सच्चाई कांग्रेस की और इंडी गठबंधन की है। साथियों, इंडी गठबंधन के लिए भ्रष्टाचारियों, परिवारवादियों और तुष्टीकरण वालों का साथ देना ही एक ही काम बचा है, यही सबसे बड़ा काम है। टीएमसी ने बंगाल में अपराध और भ्रष्टाचार का एक नया मॉडल पैदा कर दिया है। राज्य सरकार भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है, अपराध को बढ़ावा देती है, इतना ही नहीं अपराधियों को संरक्षण के बदले टीएमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते हैं। टीएमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भर्ती में घोटाला किया, किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां म्यूनिसिपालिटी भर्तियों में घोटाला किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां सरकारी सामान की खरीद में घोटाला किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां गरीब को राशन देने में घोटाला किया कि नहीं किया? किया कि नहीं किया? गरीब और मध्यम वर्ग की जमीन पर कब्जा करना हो, चीट फंड योजनाओं में घोटाला करना हो, बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो, टीएमसी ने घोटाले और भ्रष्टाचार के लिए कोई क्षेत्र छोड़ा नहीं है। और इसलिए देखो, टीएमसी के मंत्रियों के घर से नोटों के ढेर निकल रहे हैं, नोटों के ढेर। आपने इतने नोटों के ढेर देखे नहीं देखे? देखे नहीं देखे? क्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े ढेर देखे थे कभी? सिनेमा में भी देखे थे क्या? क्या कर दिया इन लोगों ने? और ऊपर से यहां की सरकार केंद्रीय जांच एजेंसियों को भी जांच करने से रोकने के लिए हर हथकंडा अपना रही है। यहां के मुख्यमंत्री भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है। टीएमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओं भी उनको खुली लूट करने का मौका मिले। अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा,
इसलिए मोदी को टीएमसी अपना दुश्मन नंबर वन मानती है। अब आप मुझे बता दीजिए, मैं जरा आपको पूछता हूं, क्या ये टीएमसी की लूट मैं चलने दूं क्या? ये टीएमसी जो करती हूं मैं करने दूं क्या? ये पैसा आपका है कि नहीं है? ये बंगाल के लोगों का पैसा है कि नहीं है? आपकी मेहनत का पैसा है कि नहीं है? क्या औरों को लूटने दूं क्या? अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं? ये लुटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूं, अच्छा कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं? मैं आज बंगाल को वादा कर रहा हूं, मेरी गारंटी है, ये लूटने वालों को, ये लूटने वालों को लौटाना पड़ेगा। ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है। और मोदी न इनकी गालियों से डरता है, इनके हमले से डरने वाला, रुकने वाला मोदी नहीं है। मैंने पश्चिम बंगाल की बहनों, पश्चिम बंगाल के गरीब, पश्चिम बंगाल के युवाओं को गारंटी दी है, और मोदी की गारंटी की है, जिसने गरीब को लूटा है उसको लौटाना ही पड़ेगा। साथियों, टीएमसी की सरकार के रवैये के कारण पश्चिम बंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है। टीएमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडिल क्लास भुगत रहा है। मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूं। जारिया और रानीगंज कोल फील्ड का प्रोजेक्ट हमने लगभग 6 साल पहले शुरू किया था, लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रही है। 18,000 करोड़ रुपए का यह आंकड़ा याद रखिए, 18,000 करोड़ रुपए जगदीशपुर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक्ट भी 4 साल से पेंडिंग पड़ा है। राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्वर से विष्णुपुर रेल लाइन का काम भी रुका पड़ा है। हजारों करोड़ रुपए के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट्स जिनके लिए केंद्र सरकार ने पैसा सैंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है। यहां तक कि टीएमसी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है। पूरे देश में मोदी ने 4 करोड़ से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिए हैं, पक्के घर मिल चुके, वो पक्के घर में दिवाली होली मना रहे हैं, दुर्गा पूजा कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाख घर हमने स्वीकृत किए हैं। इसके लिए 42,000 करोड़ रुपए, 42,000 करोड़ रुपए रिलीज किए गए हैं, लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही, अड़ंगे डाल रही है, रुकावटें पैदा कर रही है। आप मुझे बताइए, पैसे हैं
तो गरीबों के घर बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए, जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए, अच्छे से अच्छे बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए, क्या ये टीएमसी वाले बना सकते हैं क्या, बना सकते हैं क्या? अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी, अगर करेगा तो मोदी करेगा। मेरी माताएं बहनें इतनी बड़ी तादाद में आई है, आपको मैं बताना चाहता हूं, आप जानते हैं केंद्र सरकार हर घर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है, हर घर में पाइप से पानी पहुंचने के लिए काम हो रहा है। 4 साल के भीतर ही पूरे देश में 11 करोड़ से ज्यादा नए परिवारों को पाइपलाइन से नल से जल की सुविधा मिली है। लेकिन हर घर जल देने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार कछुए की रफ्तार से काम कर रही है। बताइए ऐसे लोगों को माफ किया जा सकता है क्या? माताएं बहने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं, उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए? करोगे क्या? आपके आशीर्वाद रहेंगे साथियों? उसे माताओं बहनों बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है। केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उपयोग भी नहीं कर रही है। साथियों, हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो, टीएमसी सरकार उसके सामने दीवार बनकर खड़ी हो गई है। मोदी ने हर गरीब परिवार को 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की गारंटी दी है। आयुष्मान कार्ड से देश भर में करोड़ों गरीब परिवारों का मुफ्त में इलाज हुआ है। इससे इन परिवारों को लगभग 1 लाख करोड़ रुपए की बचत हुई है। लेकिन गरीब एससी एसटी इनकी विरोधी टीएमसी यहां के 1.25 करोड़ परिवारों को इसका लाभ नहीं देने देती। आप मुझे बताइए, गरीब को मुफ्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अगर बीमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सरकार का लाभ मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अब देखिए, ये गरीब विरोधी टीएमसी वो भी नहीं करने देती। देश के करोड़ों लोगों को मोदी बीमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीएमसी मना कर रही है। टीएमसी सरकार पीएम किसान सम्मान निधि का लाभ दिलाने में भी लंबे अरसे तक अड़ंगे लगा रही है। भारत सरकार के प्रयासों से यहां बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए हैं। लेकिन टीएमसी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें। साथियों, टीएमसी सरकार गरीब किसान नौजवान और महिला के सशक्तिकरण में बहुत बड़ी रुकावट है। ये 4 वर्ग जब तक सशक्त नहीं होंगे तब तक पश्चिम बंगाल विकसित नहीं हो सकता। इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नौजवान और महिला सशक्तिकरण पर सबसे ज्यादा जोर दे रही है। ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति वंदन अधिनियम करके
लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं को आरक्षण दिया। ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभियान शुरू किया है। इस अभियान के तहत हम गांव की बहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं। भाजपा की सरकार गांव गांव में महिला स्वयं सहायता समूहों को लाखों करोड़ की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बढ़े। हमने देश में 3 करोड़ लखपति दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है। साथियों, पश्चिम बंगाल विकसित होगा तभी भारत भी विकसित होगा। इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल की सभी सीटों पर कमल खिलेगा। टीएमसी को घमंड है कि उसके पास एक निश्चित वोट बैंक है। इस बार टीएमसी का ये घमंड भी टूटेगा। इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीएमसी के गुंडा राज को उखाड़ फेंकने के लिए आगे आएंगे। इस लोकसभा चुनाव के नतीजे पश्चिम बंगाल से टीएमसी सरकार का उसकी विदाई का उसके पराजय का काउंट डाउन शुरू करेंगे। आज सब दूर की आवाज आ रही है। मैं अभी देख रहा था शुभेंदु जी को और हमारे अध्यक्ष जी बता रहे थे ऐ बार। मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशीर्वाद देने आए। आप अपने अपने गांव जाएंगे तो वहां सबको कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है। कहेंगे दोनों हाथ ऊपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की वंदे। बहुत बहुत धन्यवाद। अनेक अनेक धन्यवाद। विश्वे सब थेके लोकप्रिय नेता आमरा बक्तव्य सुनलाम। आमी जोर करे बोलबो आपनादेरके आपनारा सबाई साथ दिन। मोदी जी को जय श्री राम। मोदी जय जिंदाबाद। मोदी जय जिंदाबाद। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। ये सीधा प्रसारण आप पश्चिम बंगाल के हुगली के आराम बाग से देख रहे थे, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक जनसभा को